औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो बहुत इम्पोर्टेंट है। इसमें मैं आपको बताऊँगा कि अगर आप रिहायशी रेजिडेंशल घर बनाते हैं और आपका प्लाट 1 कनाल हो या 10 मरले हो और वो कॉर्नर प्लाट हो, तो आपने उसकी जो है कंस्ट्रक्शन किस क्वालिटी के साथ करवानी है, क्योंकि ये साइट हमारी तैयार हो चुकी है। इसमें देखें आप, ग्रे स्ट्रक्चर का थोड़ा सा काम रह गया है। तो सबसे पहले आपने जो देखना है वो आपने ये रोड आपके इसके फ्रंट के सामने जा रही है। ये बेसिकली कॉर्नर प्लाट है। मैं आपको और भी बताता हूँ इसके बारे में। ये देखें, ये रोड भी इसको जो है लिंक हो रहा है और वो पीछे वाला रोड भी इसको लिंक हो रहा है, उधर भी मैं आपको लेके जाता हूँ। तो सबसे पहले आपने इसका जब लेवल सेट करना है, तो रोड का जो एक्सट्रीम पॉइंट है, जो सबसे अप पॉइंट है, यहाँ पे जो है आप इसकी रीडिंग लेंगे और इससे जो इसका जो कारपोच लेवल है, ये सामने कारपोच लेवल है जहाँ पे ये बाइक आप खड़ी देख रहे हैं, तो ये आपका कारपोच लेवल है। इससे आपने जो है कारपोच लेवल को, वो ड्राइंग में मेंशन होगा 1 फुट मेंशन करते हैं या 8 इंच, लेकिन हमारा 8 इंच मेंशन है, तो इस लेवल से हमने इसको 8 इंच ऊपर उठाया है, जो है हमारा कारपोच लेवल है। जो हमारा यहाँ पे गेट आएगा, ये हमारा गेट लेवल है। अक्सर लोग जो है इसमें वो कंफ्यूज होते हैं। आप देख रहे हैं कि जो आगे ये गलियां हैं, इसी का भी सेम यही लेवल होगा, लेकिन वहाँ से स्लोप चलेगी। इससे जो है तकरीबन 4 इंच की जो है हमारी स्लोप चलेगी और इस तरफ आएगी। और बाकी हमारा जो बिल्डिंग का जो फिनिशिंग लेवल है, उसको आप देख रहे हैं, वो हमारे रोड लेवल से, क्योंकि ये 8 इंच ऊपर है, तो रोड लेवल से जो हमारा बिल्डिंग का जो फिनिशिंग है वो 2 फुट 6 इंचज़ पे है। वो आप देख रहे हैं कि आपका ऊपर है। और बाकी आपने ये प्लस्तर आप देख रहे हैं कि किस तरह हुआ है। इस तरह का जो है आपने प्लस्तर करवाना है, बिल्कुल स्ट्रेट, और अच्छी क्वालिटी की जो है सैंड आपने इस्तेमाल करनी है। इसको साल के साथ आपने बार बार जो है चेक करते रहना है। आप ये ब्रिक्स मशीनरी देख रहे हैं, आप देख रहे हैं कि ब्रिक मशीनरी बिल्कुल जो है आपकी साल में है। तो इस तरह ये अच्छी क्वालिटी की ईंट है। अव्वल जो है पाकिस्तान में आजकल इसका जो है प्राइस 22-23 रुपये चल रहा है। और इस तरह की जो है आपने ब्रिक्स जो है साइड पे इस्तेमाल करवानी है। ये आपको मैं फिर बता रहा हूँ, ये ब्रिक्स जो हैं आप देख रहे हैं और ब्रिक मशीनरी आप देख रहे हैं। और जो बाउंड्री वाल का जो डीपीसी लेवल है, वो हमेशा आपने जो है रोड लेवल से 2 फुट या 2.5 फुट ऊपर रखना है, ताकि जो है आप नमी से जो है अपनी बिल्डिंग को बचा सकें, बाउंड्री वाल को बचा सकें। इस एंगल से देखें, क्योंकि ये कॉर्नर प्लाट है, तो और ये एरिया ऐसा है कि ये पहाड़ों का एरिया है, तो यहाँ से इसका लेवल डाउन हो रहा है रोड से, लेकिन हमने एक एक्सट्रीम लेवल जो है उसको फॉलो करना है, जो सबसे एक्सट्रीम लेवल है। ये बेसिकली इसमें बेसमेंट भी है, ग्राउंड भी है, प्लस फर्स्ट है और ममटी है ऊपर। आपने फ्रंट में जो है फ्रंट को बिल्कुल स्ट्रेट रखवाना है। फ्रंट में किसी किस्म का जो है जो ब्रिक मशीनरी है, ये आपके कॉलम्स हैं, बीम्स है, इसकी शटरिंग का साल सूतर आपने 100% इसको बार बार चेक करते रहना है, ताकि किसी जगह आपको जो है फ्रंट में फ़र्क नज़र ना आए, क्योंकि आपकी बिल्डिंग हमेशा फ्रंट से ही नज़र आती है। अगर फ्रंट से ठीक है, तो क्योंकि क्लाइंट जो हैं वो ज़्यादातर उनको वो जो है अपनी बिल्डिंग की फ्रंट को ही देखते हैं। यहाँ पे क्योंकि ये एरिया इस तरह है कि अप एंड डाउन है, तो बारिशों का पानी जो है इसका काफ़ी ख़तरा होता है। तो आप देख रहे हैं कि हमने इसको जो है स्लोप बनाई हुई है, काफ़ी ज़्यादा स्लोप है, जिसके तहत जो है पानी सीधा दीवार को और बिल्डिंग को डैमेज नहीं करते हुए जो है सीधा नीचे जा रहा है। ये जो है साथ सीवरेज है, सीवरेज के अंदर जो है सारा पानी नीचे जा रहा है। ये इसका बेसमेंट है, आप देख रहे हैं। ये जो है हमारा जो फर्स्ट एक्सट्रीम पॉइंट था, उससे ये 12 फुट जो है ये इसका बेसमेंट डाउन है। तो इस बेसमेंट की जो है हमने कम्प्लीटली जो है टर्माइट प्रूफिंग करवाई हुई है। तो ये बेसमेंट जो है इस तरह की जगहों पे काफ़ी ख़तरनाक होती है। अगर इसकी प्रॉपर टर्माइट प्रूफिंग ना की जाए, तो ये यहाँ पे जो है नमी के काफ़ी मसाइल होते हैं।
और ये जो इंजीनियर्स हैं या फ्रेश इंजीनियर हैं उनके लिए ये बहुत इम्पोर्टेंट है। ये आप देख रहे हैं कि ये हमने इसकी जो है इसकी फ्लोरिंग के लिए ये सारी बिल्डिंग पे हमने जो है एक निशान मार्क किया है। इस निशान से ऊपर 3 फुट, ये सारा निशान हमारी बिल्डिंग पे आप जहाँ जहाँ देख रहे हैं लगा हुआ है। तो इस निशान के साथ हमने जो है लेवल एडजस्ट अपने किए हैं ताकि हमारे सारा जो हमारा फ्लोर है वो इक्वल आ सके। तो आप देख रहे हैं कि सारा फ्लोर जो है हमारा एक ही लेवल पे आ रहा है। ये हर जगह जो है आपने निशान लगवाने हैं जब भी आप जो है इसका कच्चा करवा रहे हैं, यानी कि पीसीसी करवा रहे हैं या उसके बाद आप टाइल लगवा रहे हैं, तो ये निशान आपका जो है एक ही लेवल आपका बिल्डिंग के हर दीवार के ऊपर लगना चाहिए। ये आप 2 फुट लगाते हैं, 3 फुट लगाते हैं, जितना भी आप लगाते हैं उस हिसाब से अगर ये निशान आप लगाते हैं तो आप जो है सारा जो आपका पीसीसी है या आपकी टाइल्स हैं उसमें लेवल डिफरेंस नहीं होगा, बिल्कुल इक्वल होगा। जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो ये है, काफ़ी लोग इस चीज़ को मिस कर लेते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल ये हमारा अभी बेड बेड है, ठीक है, और बेड के साथ हमारा जो है अटैच बाथ है। तो आपने मस्ट इसको जो है बेड के लेवल से कम 1 इंच जो है आपका वॉशरूम डाउन होना चाहिए और किचन जो है आपका 1 इंच मस्ट डाउन होना चाहिए। इससे जो है पानी का जो है अगर आप वॉशिंग वगैरह करते हैं बेड की तो आपका सारा पानी जो है वॉशरूम में चला जाता है और आपका पानी खड़ा नहीं होता। और वॉशरूम की आपने सेटिंग इस तरह करवानी है कि ये जो पी ट्रैप्स हैं वो आपने कम से कम एक वॉशरूम में आपके 2 पी ट्रैप आपके होने चाहिए और पी ट्रैप की तरफ ही आपकी स्लोप हो। अब ये हमारे जो है पी ट्रैप है वो हमारा पी ट्रैप है, उसकी तरफ हमने सारी स्लोप बनाई हुई है ताकि जब वॉशिंग वगैरह हो तो वो पानी जो है पी ट्रैप के ज़रिए नीचे जाए। ये इसकी स्टेयर केस है। स्टेयर केस के केस में जो है जब आपने इसकी लेआउट करनी है तो ये बहुत केयरफुली करनी है, क्योंकि इसमें अगर आप थोड़ा सा भी मसला करेंगे तो ये जो है स्टेयर आपकी कम हो जाती है फिर। ये इसका हमारा फर्स्ट फ्लोर है। आप देखें कि पूरे बिल्डिंग में हमने निशान जो है हमारे लगे हुए हैं, इस तरह आपने ये निशान मस्ट लगाने हैं, इससे आपका सारा बिल्डिंग का लेवल मेंटेन होगा। तो ये डिफरेंट लेवल होते हैं। अब इसका जो है ये हमारा डाइनिंग टेबल है, ये टॉप ऊपर है और इस पे यहाँ पे छोटी सी इन्होंने गैलरी छोड़ी है। और जो एक और मेन चीज़ है सबसे ज़्यादा जिसका आपने ख्याल रखना है, आप जितने भी आपके प्लम्बिंग के पाइप्स होंगे उनको आपने कंसीड गुजारना है, दीवार के अंदर से गुजारना है हमेशा। ताकि वो आपके बाहर की तरफ नहीं आने चाहिए दीवार से। अगर बाहर की तरफ आएंगे तो नमी का भी काफ़ी मसला होगा और उसके अलावा काफ़ी बुरे लगेंगे वो। ये आप देख रहे हैं ना कि सारे हमारे जो प्लम्बिंग के पाइप हैं वो कंसीड हैं। इस तरह आपने ये सारे पाइप प्लम्बिंग के इलेक्ट्रिकल के कंसीड रखवाने हैं और इसको जो है कम से कम दीवार के सेंटर पे रखवाना है ताकि नमी के जो है मसले ना हो। और इस बिल्डिंग में जो सबसे अच्छी चीज़ है वो ये है कि आप देख रहे हैं कि ये जो आपको नज़र आ रहा है ये ग्राउंड फ्लोर है और कम्प्लीटली वेंटिलेशन इसमें हुई है। और फिर उसके बाद ये जो आपको नज़र आ रही है बेसमेंट है, लेकिन बेसमेंट को डिज़ाइनर ने इस तरह डिज़ाइन किया हुआ है कि ये बेसमेंट भी जो है आपका ग्राउंड का जो है ग्राउंड की तरह है, उसमें भी कम्प्लीटली वेंटिलेशन हुई है। तो इस तरह की काफ़ी सारी वीडियोज़ आपके लिए इंशाल्लाह मैं लाता रहूँगा। और आपने बस ये करना है कि मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब करना है और बेल आइकन के निशान को जो है आपने क्लिक करना है ताकि मेरी सारी वीडियोस आपके पास आती रहें। अगर आप मेरी वीडियोस देखेंगे तो इंशाल्लाह आप अगर अपना घर बनाना चाहते हैं या आप एक सिविल इंजीनियर हैं तो आपके लिए जो है ये बहुत यूज़फुल होंगी। इंशाल्लाह आपके सारे कॉन्सेप्ट जो हैं क्लियर होंगे। मेरी अगली वीडियो तक अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफ़िज़।